गाना आप खुद लिखती हैं या कोई और लिख के देता है? गाना हम खुद ही लिखते हैं। हाँ। और कितने साल से आप गाना गा रही हैं? लगभग 12-13 साल से। जन्म जन्म की खोज बताए, राम से चल के राम पे आए। क्योंकि एक छोटा सा प्लेस है, जो भी हो, झारखंड, यहाँ पे सिंगर्स काफ़ी हैं, काफ़ी आर्टिस्ट्स हैं, बट यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ की बहुत कमी है। कैसा लगा गाना? हालांकि आप इनकी बुआएं तारीफ ही करेंगी, है ना? हाँ हाँ, क्यों नहीं, तारीफ तो करूँगी ना। मैं तो बचपन से सुनती आ रही हूँ, अच्छा गाती भी एक्चुअली में ये। दिल भरता नहीं, आँखें रचती नहीं, दिल भरता नहीं, आँखें रचती नहीं, चाहे कितना भी देखती जाऊँ। नहीं, कोई तो सपना होगा कि मैं इनकी तरह बनना चाहती हूँ या फिर इतनी बड़ी सिंगर मैं बनूँ। एक्चुअली हम किसी के जैसा नहीं बनना चाहेंगे, हम खुद के जैसा ही बनना चाहेंगे। हमको अपना एक अलग ही पहचान चाहिए। और इस वक्त हम लोग हजारीबाग जिले के सरोनी गांव में मौजूद हैं। गांव बहुत छोटा है, लेकिन इसी गांव की मानसी जो है वो अपने प्रतिभा और अपने गानों की वजह से लगातार सोशल मीडिया पर छाई रहती हैं। आपको बता दें कि जब राम मंदिर का उद्घाटन हुआ था तो उस बीच इनका गाना जय श्री राम गाना था, वो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था। तो इनकी आवाज़ के लोग दीवाने हैं, तारीफ करते हैं, तो हमने सोचा कि इनसे कुछ गाने सुने। तो सबसे पहले आपको बहुत बहुत स्वागत हमारे चैनल में। बहुत शुक्रिया आपका। गला तो बिल्कुल बैठा हुआ है, पूरी तरह बैठा है। अच्छा, मैं चाहती हूँ कि सावन की शुरुआत हो चुकी है, तो दर्शकों को सबसे पहले सावन में अगर कोई भजन हो भोलेनाथ को तो वो गा के सुना के थोड़ा आवाज़ अपना बताइए कि कैसा है। जी ज़रूर। शिव त्रिलोकों के स्वामी, मानव दानव के राजा, शंकर संकट हरना, शंकर संकट हरना। क्या बात है। भक्तों ने जब तुझको शीश नवाया, सुख तीनों लोकों का क्षण भर में पाया, भटकाए सबको तेरी माया, ओ भोले बाबा तेरी कृपा से तुझको पाया। अच्छा, गाना आप खुद लिखती हैं या कोई और लिख के देता है? गाना हम खुद ही लिखते हैं। हाँ। और कितने साल से आप गाना गा रही हैं? लगभग 12-13 साल से। 12-13 साल से। तो देखिए, 12-13 साल से गाना गा रही हैं, लगातार मेहनत कर रही हैं, लेकिन कहते हैं कि अगर कोई बड़े घर की बेटी होती तो शायद सोर्स मिल जाता, फाइनेंशियल हेल्प हो जाती, तो आज ये भी कहीं बड़े स्टेज पर होती। तो कमी कहाँ पर खलती है आपको? किस चीज़ की कमी खल जाती है? ऑफ कोर्स, क्योंकि एक छोटा सा प्लेस है, जो भी हो, झारखंड, यहाँ पे सिंगर्स काफ़ी हैं, काफ़ी आर्टिस्ट्स हैं, बट यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ की बहुत कमी है। सो वो एक है जो सिर्फ हमको नहीं, जितने भी आर्टिस्ट होंगे सबको ये थोड़ा ना कहीं खलता ज़रूर होगा। नहीं तो फिर यहाँ से बाहर भी जाके आप कुछ कर सकती हैं, लेकिन पैसे की कमी। हाँ, फाइनेंशियली भी उतना होना चाहिए ना, बट हम फाइनेंशियली उतने मतलब मेरे पापा कारपेंटर हैं, एक्चुअली उनका कारपेंटरिंग का जॉब है, तो वो ज़्यादा टाइम घर पे नहीं रहते, मोस्टली वो आउट ऑफ टाउन ही रहते हैं। सो दैट्स अ पॉइंट कि फाइनेंशियल थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, एंड दैट्स इट, वरना सब अच्छा ही था। तो देखिए, पैसा होता है तो कोई कुछ भी कर सकता है, हालांकि प्रतिभा मायने रखती है, तो कभी ना कभी कहीं ना कहीं इनकी किस्मत भी चमकेगी और शायद ये भी कभी किसी बड़े स्टेज पर होंगी, हम विश करते हैं। अच्छा, आपका सबसे जो वायरल गाना था वो कौन सा गाना था? राम सिया राम। अच्छा, मैं चाहती हूँ वो दर्शकों को सुनाइए। थोड़ा हाई स्किल का सॉन्ग है, गले पे थोड़ा हो सकता है थोड़ा मिस्टेक हो जाए, तो भूल चुक माफ। जन्म जन्म की खोज बताए, राम से चल के राम पे आए, प्रेम को ही हम और न जाने, राम से रूठे राम से माने, राम सिया की करुण कहानी, एक है चंदन एक है पानी, राम सिया राम
जय जय राम, राम सिया राम जय जय राम। क्या बात है, राम सिया राम जय जय राम, ये गाना आपका बहुत ज़्यादा वायरल हुआ जी। था। अच्छा, पीछे इनकी माता जी खड़ी हैं और साथ में बुआ है, तो इनकी मम्मी से भी कुछ पूछते हैं। आपकी बेटी इतना प्यारा गाना गाती है, कैसा लगता है आपको? बहुत अच्छा लगता है। अच्छा लगता है। हाँ। अच्छा, क्या चाहती हैं आपकी बेटी, एक बड़ी सिंगर बने कि ना बने? अरे हाँ, चाहते हैं कि बड़े सिंगर बने। हाँ, तो आप लोग का सपोर्ट रहता है इनके हाँ, साथ? रहता है। अच्छा, कैसा लगा गाना? हालांकि आप इनकी बुआएं तारीफ ही करेंगी, है ना? हाँ हाँ, क्यों नहीं, तारीफ तो करूँगी ना, मैं तो बचपन से सुनती आ रही हूँ, अच्छा गाती भी एक्चुअली में ये तो, और हम लोग पूरा सपोर्ट भी करते हैं इसको और चाहते हैं कि और आगे तक जाए। अब वेट कर रही हूँ उस दिन का कि कब उस जगह पे पहुँचे। बिल्कुल बिल्कुल जाएंगे। दिल चरखे की एक तो डोरी, दिल चरखे की एक तो डोरी, सूफी इसका रंग है, इसमें जो तेरा ख्वाब पिरोया, इसमें जो तेरा ख्वाब पिरोया, नींदें बनी पतंग, दिल भरता नहीं, आँखें रचती नहीं, दिल भरता नहीं, आँखें रचती नहीं, चाहे कितना भी देखती जाऊं, दिल चाहे मैं रोक न पाऊं, तू थोड़ी देर और ठहर जा सोनिया, तू थोड़ी देर और ठहर जा। क्या बात है, बहुत बढ़िया। हालांकि इनका व्रत है, उसके बावजूद भी ये गाना गा रही हैं। बहुत बहुत अच्छा गाया आपने। अच्छा, अभी आप क्या कर रही हैं? मतलब सिंगिंग में आगे जाना चाहती हैं या फिर अभी एजुकेशन में क्या है? नहीं, एक्चुअली जो भी है हम टोटली सिंगिंग के लिए ही डेडिकेटेड हैं, तो अच्छा। जो भी है सिंगिंग ही है। अच्छा, किससे इंस्पायर है आप? कोई आपको पसंद है एज अ सिंगर, अगर बॉलीवुड की बात? इंस्पायर लता मंगेशकर जी। अच्छा। हाँ जी, और फेवरेट सिंगर्स में तो बहुत सारे हैं। श्रेया घोषाल जी हैं, पलक मुच्छल जी हैं, मतलब जितने भी सिंगर्स हैं, क्लासिकल सिंगर्स हैं, वो उनको मतलब एक होता है ना कि लोग कहते हैं आपका फेवरेट सिंगर कौन है। अगर हमसे कोई सवाल पूछे तो हम किसी एक का नाम ले ही नहीं सकते, मतलब वो इतने सारे इतने अच्छे सिंगर्स हैं वो सारे के सारे, तो सारे मेरे आपको favorite। बेसिकली मतलब आप किसके तरह बनना चाहती हैं? कोई तो सपना होगा कि मैं इनकी तरह बनना चाहती हूँ या फिर इतनी बड़ी सिंगर मैं बनूँ। एक्चुअली हम किसी के जैसा नहीं बनना चाहेंगे, हम खुद के जैसा ही बनना चाहेंगे। हमको अपना एक अलग ही पहचान चाहिए। हाँ। अच्छा, आप झारखंड की हैं, तो झारखंड भाषा में कोई गाना आता है आपको? नहीं, एक्चुअली हम लोकल लैंग्वेज में नहीं गाते। हम झारखंड में रहे हैं, बट एक ऐसे एरिया में रहे हैं जहाँ पे झारखंड के लोकल लोग बहुत कम रहते थे, तो वैसा कुछ कम्युनिकेशन कभी हुआ नहीं, तो हम ज़्यादा समझ भी नहीं पाते खोरठा और ना बोल पाते हैं। तो अगर हम खोरठा में गाना चाहें, गाने को दिक्कत नहीं है, बट एक होता है ना कि उस शब्द में थोड़ा इम्पैक्ट का कमी रह जाएगा,